हेलो गाइस तो आज हम आगे हैं बिलाल के बर्थडी में इसको फिलोग पेंचे हुए है हिप्जा इसको मैं प्यार से क्या बोलती हूं बच्चो हिप्फू मुर्गी ए क्यार माथ द्यस्टी करते हैं जाए आर्विश और मैरा यलार क्याlor ब्लाती है माथ ब्लाष न्य॥ा बच्चो हिए काई बाद बड़ लात्य हमत्र की हार रविछ दो है आपको ल devo वापको बेंट भर्शर देकुरेशन देखना हैं हम लोय है किम आसाइय कंसे तेपल किlaughing करना है चलो सबसे पहले हीवजा बोलेगी चलो अब हीवजा की बारी आए तो हैं यह हैं मेरे खालू यह हैं हिवजा के खालू यह पागल हो गया है यह पीलाल वोटेजियो गाइज आप सभी के मन में क्वेश्टन चल रहा होगा कि यह बर्थे डे बॉय रेडी क्यों नहीं है और यह सरह से क्यों घूम रहा है नंगू-पूंगू तो मैं आपको बताना चाहूंगे कि कुछ टाइम पहले ही बिलाल का सरकम सीजन हुआ है जिसकी वज़ा से वह इसे भूम रहा है यह देखिए बच्चे प्रेपरेशन कर रहे हैं स्पून रेस के लिए इस बारी बिलाल के बर्थेडे पे हिवजा का प्लान था कि हम कुछ ना कुछ गेम्स खेलें तो यहां पर बच्चे स्पून रेस की त्यारी कर रहे हैं तो हम सारी बच्चे हैं उसमें से एक पकड़ेगा अर्विश तो चलाब खेलते हैं कमान बिलाल बिलाल और उसके खालू के मस्ती तो आपने मेरे पिछले व्लॉग में भी देखी होगी और यहां पर भी यही चल रहा है यह देते हैं जात में कितना खेल रहे हैं यह दोनों यह दूसरे के फेवरेट हैं खालू उसको मीठा मीठा पान लाकर खेलाते हैं और यह कहता है खालू को आप मेरे दोस्त हो इदर पे गो चलो चलो चले आपन लोग चले लाइन में आगे क्सलिए यारग्ट कर अेट यहार्ट इस जरत इस आड़ए् divert क्सलिए मेंasu क्सलिए आर सुर्ण डर है पाइनली बारी आ गई केक कटिंगी और यह लड़के को तो कंट्रोल ही नहीं हो रहा था कि केक कट करके खाले पूरा ठेड़ी वेर इसने असे उठा के खाली आया है पर देखो इसको यह क्या कर रहा है वर थड़े हो बस केक कटिंग के पाद हम सब ने टेस्टी साया मीसा खा ना खाया और overall मज़ा तो बहुत आया बहुत मस्ते करी हम सब ने बच्चों ने भी बहुत फन किया और काफी दिनों के बाद मैंने कोई व्लॉग अप्लोड किया है बट हाँ मैंने बहुत सारे शॉर्ट वीडियो अप्लोड करें हैं तो आप सभी मेरे शॉर्ट वीडियो जरूर देखिएगा इसी तरह की व्लॉग देखने के लिए मेरे चानल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिएगा और हाँ अगर आपको मेरे शॉर्ट वीडियो और व्लॉग पसंद आते हैं तो अपना कॉमेंट जरूर कीजिएगा अब तो मिलते हैं अब नेक्स लोग में तब तक के लिए बाबाई spread love and happiness